लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। भारी बारिश के बाद सीकर के फतेहपुर में मुंबई जैसे हालात, पूरा कस्बा हुआ पानी पानी। सीकर जिले के फतेहपुर शेखावाटी कस्बे एवं आसपास के क्षेत्र में शुक्रवार को सुबह हुई भारी बारिश से कस्बे में मुंबई जैसे हालात पैदा हो गए। बारिश से आम जन को तेज गर्मी से राहत तो मिल गई, लेकिन पूरा फतेहपुर कस्बा पानी पानी हो गया। गलियां और मुख्य रास्ते नदियां बन गईं। लोगों के घरों में पानी भर गया। बारिश से कस्बे में जो जहां थे वे वहीं के धोकर हो रह गए। बारिश के कारण कस्बे में आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया। रोडवेड बस स्टैंड से बावड़ी गेट तक के मुख्य सड़क मार्ग पर घुटनों तक बरसाती पानी भर गया। इससे दुकानों व घरों में भी पानी घुस गया। तेज बरसात के कारण पुराना सिनेमा हॉल तिराहा, मंडावा बस स्टैंड, बावड़ी गेट स्टैंड, धौली शक्ति मंदिर मार्ग, रामगढ़ रोड, नादीनली प्रिंस की हवेली का रास्ता सहित निचले इलाकों में जबरदस्त बरसाती पानी का जमाव होने से लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। हर बार नकारा साबित होते हैं नगर पालिका के इंतजाम। बरसाती पानी के निकासी की माकूल व्यवस्था नहीं होने के कारण तेज बरसात होते ही कस्बे के प्रमुख सड़क मार्ग पानी से लबालब हो जाते हैं। नगर पालिका प्रशासन की ओर से पानी निकासी को लेकर किए जाने वाले इंतजाम हर बार नकारा साबित होकर रह जाते हैं। कस्बे में पानी भराव की समस्या के चलते अब तो अधिकारी भी बारिश के बाद हालात का जायजा लेने जरूरत महसूस नहीं करते हैं। बरसात के पहले नाले नालियों की सफाई ठीक से नहीं होने के कारण पानी निकासी के प्रयास हर बार बारिश में फेल होकर रह जाते हैं।